Hello students, welcome again. As I said, I'll do Skylark today with you. I'll start with Skylark with you today. शैली का दूसरा बहुत ही इम्पॉर्टेंट ओड है बेटा, ब्यूटिफुल, वेरी वेरी ब्यूटिफुल। एक स्काइलार्क एक बहुत सुंदर सिंगिंग बर्ड है, उसे आप लोग हिंदी में भरल पक्षी कहते हैं। So he says, Hail to thee, I welcome you. Thee means you, blithe spirit, you happy, happy, happy spirit. Bird thou never wert, तुम मेरे लिए चिड़िया तो कभी थी ही नहीं। Wert means were. That from heaven or near it pours thy full heart. तुम आसमान में कहीं स्वर्ग के पास से अपना पूरे दिल से खुशी उंडेल रही हो इस दुनिया पे। In profuse strains, ज़बरदस्त strains मतलब झरने के अंदर है, of unpremeditated art. And this is very very important children. Unpremeditated यानी कि spontaneous, something that is not thought about. कुछ उसके पीछे कोई स्कीम कोई प्लान नहीं है कि लोगों को खुश करना है, कुछ ये एक नेचुरल स्पॉन्टेनियस गॉड गिफ्ट है, जिसके वो आर्ट वो कला जिससे वो आपको खुशियों से भर देती है। Higher still and higher from the earth thou springest like a cloud of fire. और ऊंची एक बादल की तरह आग भरे बिजली भरे बादल की तरह तुम अर्थ से स्प्रिंग मतलब एकदम तैरती हुई, एकदम उछलती हुई ऊपर जाती हो। द ब्लू डीप दाउ विंगेस्ट, और नीले आसमान में तुम उड़ती हो। एंड सिंगिंग स्टिल दो सोर एंड सोरिंग एवर सिंगेस्ट, और गाते गाते तुम सोर मतलब उड़ रही हो, और उड़ते उड़ते तुम गा रही हो। और तुम मुझे बहुत ऊंची मतलब वो एक ऐसा एक वो है बेटा इमेजिनेशन के खूबसूरत झरना बह रहा है प्यारी सी आवाज़ का, एक मेलोडी का। और अगर आप ऊपर उठ के देखें तो आपको एक आसमान में एक छोटा सा एक ब्लॉट दिखाई देता है, एक छोटे से एक बादल की तरह, जिसके अंदर से ये तेज़ लाइटनिंग जैसी खूबसूरत आवाज़ निकल रही है। In the golden lightning of the sunken sun over which clouds are brightening. और क्या होता है बेटा, जब शाम को सूरज डूबता है तो आप देखेंगे उसके छितरे छितरे बादल चमकीले उसकी चारों तरफ होते हैं, उनकी गोल्डन लाइटनिंग की तरह। दाउ दोस फ्लोट एंड रन, तुम पूरे आसमान में उड़ती हो दौड़ती हो। लाइक एन अनबॉडीड जॉय हुज रेस हैज जस्ट बिगन, एक बिना शरीर वाली जॉय यानी कि खुशी की तरह। हुज रेस इज़ जस्ट बिगन, जिसकी रेस अभी अभी शुरू हुई है। अब अगर आप लोग मेरी क्लास में होते हैं तो मैं आप लोगों को इस वाली बात पे रोक देती कि कवि ने ये क्यों कहा है हुज रेस इज़ जस्ट बिगन, जिसकी रेस जिसकी दौड़ अभी शुरू ही हुई है, ऐसा क्यों कहा है उन्होंने। और मैं आई कैन इमेजिन आप लोग अलग अलग जवाब देते, बड़ा इंटरेस्टिंग सा होता है ये पूरा, लेकिन हाँ मैं ही सवाल कर रही हूँ, मैं ही जवाब दे रही हूँ आप लोगों को। सो देखिए बेटा, जिसकी रेस अभी शुरू हुई है उसने ज़िंदगी की कड़वाहटें, ज़िंदगी की परेशानियाँ, उसकी स्ट्रगल्स नहीं देखी हैं, ठीक है। अब मेरा एक 3 साल का बच्चा है, ईश्वर करे वो हमेशा खुश रहे, लेकिन आज जो कुछ मैं देख चुकी हूँ वो मेरा बच्चा उसको उसका इल्म भी नहीं है, वो जानता भी नहीं है मम्मा किस बारे में बात करती है अगर वो दुखी हैं तो। यू अंडरस्टैंड, मेरी माँ अगर बीमार है और मैं रो रही हूँ तो वो ये सोचता है कि ओके वो फिर भगवान के पास चली जाएंगी तो फिर वो तो वहाँ पर तो और भी खुश रहेंगी ना, मम्मा आप रो क्यों रहे हो। ही डजंट अंडरस्टैंड व्हाट डेथ इज़, ही डजंट अंडरस्टैंड व्हाट मिजरी और पेन इज़। तो बेसिकली उसकी रेस अभी शुरू हुई है, उसको ये बहुत सारी चीज़ें अभी जाननी समझनी बाकी हैं। तो जब भी किसी चीज़ को अब उसकी रेस इस एक आप ये कह सकते हैं ना कि जैसे उसकी ज़िंदगी अभी शुरू हुई है स्काइलार्क की, और उसने ज़िंदगी में ये सारी कड़वाहटें परेशानियां नहीं देखी हैं, इसलिए उसकी आवाज़ में वो खनक है, वो प्यार है, वो चाम है, वो आकर्षण है, वो खूबसूरती है, जिसके लिए कवि ये उसके ऊपर पोएम लिखने के लिए मजबूर हो रहे हैं। यू नो अंडरस्टैंड कि क्यों बोला उन्होंने हुज रेस इज़ जस्ट बिगन, जिसकी अभी ज़िंदगी शुरू हुई है। द पेल पर्पल even melts around thy flight, और शाम को जब तुम उड़ती हो तो वो पर्पलिश पिंक एंड ब्लूज एंड पर्पल के जो शेड्स हैं वो सनसेट के, वो तुम्हारे चारों तरफ वो खूबसूरत रंग बिखर जाते हैं। तुम उड़ती रहती हो लाइक अ स्टार ऑफ हेवन, और तुम तो शान से एक स्टार की तरह हेवन की उड़ती रहती हो इन द ब्रॉड डे लाइट। अभी जबकि डे लाइट भी है, मतलब जबकि बेटा यू हैव टू बी इन इंग्लैंड टू अंडरस्टैंड
दिस, क्योंकि मैं जब वहाँ पर थी तो मुझे बड़ा डर लगता था। दिन सर्दियों में 3 बजे स्ट्रीट लाइट्स जल जाती थी, और गर्मियों में रात को 9 बजे तक उजाला रहता था। तो वो कह रहे हैं ब्रॉड डे लाइट में शाम को भी तुम दिखाई देती हो, ब्रॉड डे लाइट में भी तुम दिखाई देती हो, पूरी रोशनी में दिन की। दाउ आर्ट अनसीन, अच्छा वो रोशनी इतनी तीखी है कि तुम दिखाई तो नहीं देती, बट येट आई हियर द श्रिल डिलाइट, लेकिन मैं तुम्हारी वो खूबसूरत आवाज़ सुन सकता हूँ। हमेशा तुम मुझे दिखाई नहीं देती हो, लेकिन हमेशा मुझे तुम्हारी वो आवाज़ आकर्षित करती है, वो कहीं ना कहीं सुनाई दे ही जाती है। Keen are the arrows of that silver sphere, whose intense lamp narrows in the white tone clear, until we hardly see, we feel that it is there. बेटा आपने हमेशा देखा होगा चंद्रमा को, कि उसकी जो तुम्हारी आवाज़ कैसी है, चंद्रमा की वो जो चांदनी की किरणें हैं ना, उसकी उसकी तीखी तीखी किरणों की तरह है तुम्हारी आवाज़। हुज इंटेंस लैम्प नैरोज, वो चंद्रमा जिसकी तेज़ चमक जो है वो हल्की पड़ती जाती है जैसे जैसे सुबह होती जाती है। और जब आप आंखें गड़ा गड़ा के आसमान में देखते हो तब तक आपको चांद नहीं दिखाई देता, होता वही है वो, आपको लगता है कि भाई चांद इधर चला गया, इधर सूरज आ गया, ऐसा कुछ नहीं होता। चांद भी आपको कई बार वहीं दिखाई देता है सूरज के साथ ही सामने, लेकिन आपको बहुत ज़ोर से अपनी आंखें गड़ा के देखना पड़ता है आसमान में कि चांद वहाँ पर है या नहीं है। ऑलराइट, तो कहते हैं कि तुम भी बिल्कुल वैसी ही हो कि जब तक मैं आंखें नज़रें गड़ा गड़ा के ना देखूं तो मुझे दिखाई नहीं देती, लेकिन जैसे चंद्रमा की रोशनी से पता चलता है कि चंद्रमा वहाँ पर है, वैसे ही तुम्हारी आवाज़ से पता चलता है कि तुम वहाँ पर हो। ऑल द अर्थ एंड एयर विद दाई वॉइस इज लाउड, मेरे लिए तो पूरी दुनिया, पूरा आसमान तुम्हारी आवाज़ से गूंज रहा है। एज वेन नाइट इज़ बेयर फ्रॉम वन लोनली क्लाउड, द मून रेन्स आउट हर बीम्स एंड हेवन इज़ ओवरफ्लोड, बिल्कुल उस तरह से तुम्हारी आवाज़ पूरी दुनिया को कवर कर रही है, जैसे कि किसी रात को एक छोटे से क्लाउड के पीछे से मून अपनी चेहरा दिखाता है, एंड रेन्स आउट ऑफ बीम्स, और एकदम एक शावर फेंकता है अपनी किरणों की, एंड हेवन इज ओवरफ्लोड, और पूरा का पूरा जो स्वर्ग है वो तुम्हारी उस चमक तो उस सूरज चांदनी से पूरा भर जाता है। वैसे ही तुम्हारी आवाज़ है, पूरी दुनिया को उसने अपने अंदर सराबोर कर दिया है, भर दिया है, पूरी दुनिया आपकी आवाज़ के अंदर डूब गई है। What thou art we know not, तुम क्या हो हम नहीं जानते। What is most like thee, और तुम्हारी जैसा भी हमारे पास क्या है वो भी हम नहीं जानते। From rainbow clouds there flow not drops so bright to see, जो सुंदर तेज़ तेज़ बारिश के बाद जो रेनबो आता है, उसके पीछे जो क्लाउड्स में से छोटी छोटी बूंदें गिरती हैं, वो भी वो भी इतनी खूबसूरत नहीं है जितनी कि वो भी इतनी सुंदर नहीं लगती जितने कि फ्रॉम दाई प्रेजेंस शावर्स अ रेन ऑफ मेलोडी, जितने कि तुम्हारी प्रेजेंस से, तुम्हारी मौजूदगी से किस तरह से शावर मीन्स बेटा बरसात होती है इस सुर की खूबसूरती की। मतलब ऐसा गीत, ऐसा गाना, ऐसा म्यूज़िक, ऐसी मेलोडी, ऐसे सुर, ऐसे तान, ऐसी आवाज़ जो पूरी की पूरी दुनिया को अपने सुंदर से आगोश में ले लेती है, अपने अंदर भर लेती है। अब like a poet hidden in the light of thought, singing hymns unbidden till the world is wrought, to sympathy with hopes and fears it heeded not. Extremely beautiful, बहुत ही ज़्यादा दार्शनिक philosophical lines कि तुम पता है कैसी हो, उस कवि की तरह जो छुपा रहता है इन द लाइट ऑफ थॉट, अपने विचारों के प्रकाश के अंदर वो अकेला कहीं ना कहीं दबा रहता है, छुपा रहता है दुनिया से दूर। सिंगिंग हिम्स अनबिडन, और ऐसी कविताएं वो गाता रहता है जिसको लोग नहीं सुनते। टिल द वर्ल्ड इज रॉट, और वो तब तक गाता है जब तक पूरी दुनिया जागृत ना हो जाए, समझने ना लगे उसकी बात को। टू सिंपथी, और सिंपथी मतलब बेटा समझे उसकी बात को। विद होप्स एंड फियर्स इट ही डिड नॉट, वो कभी उनको बहुत सारी ऐसी सुंदर होप्स, आशाओं के बारे में बता रहा है, डर के बारे में बता रहा है, कुछ आपको चेतावनी देना चाह रहा है, लेकिन आप उसकी बात नहीं सुनते। कवि जो है वो तब तक गाता रहेगा जब तक आप जागृत ना हो जाओ, उसकी बात ना सुनो। और तुम भी उस पोएट की तरह, उस हिडन पोएट की तरह हो, पता नहीं कहाँ से तुम गाती रहती हो, और तब तक गाती हो जब तक पूरी दुनिया तुम्हारी सुंदर आवाज़ की खूबसूरती की लोहा न मानने लगे। इतनी तुम्हारी आवाज़ सुंदर है। Like a high-born maiden in a palace tower. All right.
कि एक कुछ बहुत ऊंचे खानदान की एक महिला की तरह, लड़की की तरह, जो किसी पैलेस टावर में, किसी बड़े राजमहल में पैदा हुई, सूदिंग हर लव लेडन सोल इन सीक्रेट टावर, जिसको कहीं वो बेचारी अगर कैद है तो वो अपनी लव लेडन सोल, अपने प्यार से भरी हुई आत्मा के लिए वो सीक्रेट आवर रात के समय गाना गा रही है, विद म्यूज़िक स्वीट एज लव, और उसकी जो आवाज़ है उतनी ही प्यारी है जितना उसका प्यार है, विच ओवरफ्लोज हर बावर, और उसका गीत जो है वो उसके महल से बाहर फैला जा रहा है। वैसे ही तुम हो, कहीं ना कहीं किसी न किसी बड़ी बड़ी कलाकार हो तुम, कि तुम्हारा जो गाना है वो पूरे बंधनों को तोड़ के, हॉराइजन्स को तोड़ के, क्षितिजों को तोड़ के, बाउंड्रीज को तोड़ के, लिमिटेशंस को तोड़ के बहता चला जा रहा है और पूरी दुनिया को अपनी और आकर्षित कर रहा है। आई विल कंटिन्यू। थैंक यू।